दोस्तों क्या आप जानते हैं कि दुनिया का सबसे महंगा दरवाजा कौन सा है? तो दोस्तों यह दरवाजा हवाई जहाज में लगा इमरजेंसी डोर होता है, जिसे एक बार खोलने पर 20 से 30 लाख रुपए का खर्चा आता है। आखिर ये इतना महंगा क्यों होता है, चलिए जानते हैं। दोस्तों यह दरवाजा हवा में खोल पाना नामुमकिन है। इस दरवाजे को जमीन पर या पानी में खोला जाता है। यह फूली हुई स्लाइड होती है, जिसके सहारे यात्री सुरक्षित नीचे उतर सकते हैं। इस दरवाजे की खास बात यह है कि आग से भी नहीं जलती है। यह 900 डिग्री सेल्सियस तक का तापमान सहन कर सकती है और पानी में लाइफ बोट की तरह काम करती है। इसे दोबारा पैक करने में एयरलाइंस को 20 लाख तक का खर्चा आता है। वीडियो पसंद आए तो सब्सक्राइब करें।